अमेज़न रेन फॉरेस्ट हमारी दुनिया का सबसे बड़ा ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है। ये जंगल तकरीबन 5.5 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर से ज्यादा रकबे पर फैला हुआ है। ये एरिया इतना बड़ा है कि इसमें पाकिस्तान जितने 7 मुल्क, इंडिया जैसे 2 मुल्क और दुबई जैसे 157 मुल्क फिट आ सकते हैं। ये जंगल साउथ अमेरिका में 9 मुल्कों पे फैला हुआ है। एरिया की बात की जाए तो ये जंगल अमेरिका की स्टेट वेनेजुएला से स्टार्ट होता है और कोलंबिया, गाना, ब्राजील और पेरू से होकर बोलीविया पर आके खत्म हो जाता है। इस जंगल की मेजोरिटी ब्राजील में है। जमीन पर हमें जिंदा रहने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है। अमेज़न जंगल हवा में मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड लेकर हमें ऑक्सीजन फराहम करता है और इस वक्त जो हम सांस ले रहे हैं उसका 20% हिस्सा अमेज़न रेन फॉरेस्ट से ही हमें मिलता है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अमेज़न रेन फॉरेस्ट कितना बड़ा जंगल है और इसमें कौन कौन सी अजीब मखलूक सदियों से अपना कब्जा जमाए हुए हैं और ये जंगल खूबसूरत होने के साथ साथ कितना खौफनाक भी है। अमेज़न फॉरेस्ट इतना बड़ा जंगल है कि सिर्फ इसका बॉर्डर ही 9,500 किलोमीटर लंबा है। ये जंगल इतना बड़ा है कि अगर इसको वॉक करके कवर करना हो तो इसमें पूरे 860 दिन लग जाएंगे। पूरे साल शायद ही कोई हफ्ता या दिन ऐसा ना आता हो कि जिस दिन यहाँ बारिश ना होती हो। इसीलिए इसे अमेज़न रेन फॉरेस्ट कहा जाता है। इसके अलावा इस जंगल को अमेज़ोनिया के नाम से भी जाना जाता है। ये जंगल तकरीबन 39 अरब दरख्तों से भरा हुआ है और ये जंगल इतना घना है कि जब यहाँ बारिश पड़ती है तो उस पानी को पत्तों से होकर जमीन तक पहुंचने में पूरे 10 मिनट लग जाते हैं। इस जंगल के इतने घने होने की वजह से यहाँ दिन की रोशनी में भी अंधेरा ही छाया रहता है, क्योंकि सूरज की रोशनी दरख्तों के घने होने की वजह से गुजर ही नहीं पाती। अमेज़न रेन फॉरेस्ट में जानवरों, परिंदों और प्लांट्स की ऐसी ऐसी अजीबोगरीब स्पीशीज मौजूद हैं जो कि अमेज़न जंगलों के अलावा पूरी दुनिया में कहीं और नहीं मिलती। रिसर्चर्स के मुताबिक अमेज़न जंगल में कई मिलियन से भी ज्यादा जानवरों, परिंदों, मछलियों, रेप्टाइल्स और प्लांट्स की स्पीशीज मौजूद हैं, जिनमें से अभी तक बस 40,000 प्लांट्स की किस्में, 1300 मुख्तलिफ परिंदों की किस्में, 3,000 मछलियों की किस्में, 427 मैमल्स, 380 रेप्टाइल्स की किस्में और 25 लाख से भी ज्यादा छोटे कीड़ों की किस्मों को डिस्कवर किया गया है और अभी भी 3 मिलियन से ज्यादा स्पीशीज ऐसी हैं जो कि अनडिस्कवर्ड हैं। अमेज़न रेन फॉरेस्ट दिखने में जितना ज्यादा खूबसूरत है उससे भी कई गुना ज्यादा खौफनाक भी है। इस जंगल में ऐसे ऐसे जानवरों की किस्में भी मौजूद हैं जो कि बेहद खतरनाक हैं। इनमें अगर सबसे ऊपर किसी का नाम आता है तो वो है ग्रीन एनाकोंडा सांप। ग्रीन एनाकोंडा डिस्कवर्ड होने वाला अब तक का दुनिया का सबसे बड़ा सांप है, जो कि अमेज़न के जंगलों में पाया जाता है। ये सांप 30 फुट लंबा और 250 केजी वजनी होता है, जो कि बड़े से बड़े जानवर को भी निगल जाने की सलाहियत रखता है। ये सांप इतने खौफनाक हैं जिनकी वजह से इनकी पॉपुलेशन को भी डिस्कवर नहीं किया जा सका। दुनिया के सबसे बड़े मगरमच्छ भी अमेज़न के जंगलों में पाए जाते हैं। ब्लैक कैमन अमेज़न के जंगलों में पाया जाने वाला दुनिया का सबसे बड़ा मगरमच्छ है, जो कि 9 फुट से लेकर 20 फुट तक लंबा होता है और इसका वजन 300 किलोग्राम से भी ज्यादा होता है। ये इतने बड़े और वजनी होने के साथ साथ अपनी डार्क स्किन और आर्मर होने की वजह से बाकी मगरमच्छों से मुख्तलिफ होते हैं और ये मगरमच्छ 80 साल से भी ज्यादा सर्वाइव कर सकते हैं। अमेज़न रेन फॉरेस्ट में टाइगर और लायंस के बाद दुनिया की सबसे बड़ी बिल्लियों की किस्में पाई जाती हैं, जिसे जैगुआर के नाम से जाना जाता है। ये दिखने में खूबसूरत होने के साथ साथ बेहद खतरनाक होते हैं और सरवाइव करने के लिए ब्लैक मैमल्स का भी शिकार करते हैं। अमेज़न के जंगलों में मेंढक की एक ऐसी किस्म भी मौजूद है जिसके ऑर्गन्स देखने के लिए उसे काटने की भी जरूरत नहीं पड़ती। ये मेंढक ग्लास फ्रॉग के नाम से जाना जाता है, जिसकी स्किन बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होती है। इस मेंढक की स्किन से इसका धड़कता दिल, लंग्स, लीवर और आर्टरीज तक नजर आती हैं। अमेज़न फॉरेस्ट में चूंटी की एक ऐसी किस्म पाई जाती है जो कि बेहद खौफनाक है। 4 सेंटीमीटर लंबी दुनिया की ये सबसे बड़ी चूंटी बुलेट आंट के नाम से पहचानी जाती है। अगर ये किसी इंसान को काट ले तो उससे पैदा होने वाला दर्द उतना ही होता है जितना कि बुलेट लगने से होता है, इसीलिए इसे बुलेट आंट कहा जाता है। 67 लाख स्क्वायर किलोमीटर पर फैले इस जंगल से दुनिया का सबसे बड़ा दरिया गुजरता है, जिसकी लंबाई 6,840 किलोमीटर है, जिसे अमेज़न रिवर कहा जाता है।
अमेज़न रेन फॉरेस्ट से बारिश का जितना भी पानी इकट्ठा होता है वो इस रिवर से होता हुआ समंदर में जा गिरता है। अमेज़न रिवर में अजीबोगरीब मछलियों को भी देखा गया है, जिनमें सबसे ज्यादा फेमस ये पिंक डॉल्फिन है। 9 फुट लंबी होने के साथ साथ ये डॉल्फिन 200 किलोग्राम तक वजनी होती है, जो दूसरी डॉल्फिन के मुकाबले ज्यादा तेज होती है। पिंक डॉल्फिन वाहिद डॉल्फिन है जो इंसानों पर भी अटैक करती है। इसके अलावा अमेज़न रिवर में मछली की एक ऐसी किस्म भी मौजूद है जिसे इलेक्ट्रिक ईल कहा जाता है। मछली की ये किस्म हमला करने के लिए इलेक्ट्रिक करंट का एक शॉक देती है, जिसे 860 वोल्ट्स तक नोटिस किया गया है। ये मछली इंसानों के साथ साथ अपने से बड़े मगरमच्छ को भी एक ही झटके में शिकस्त दे सकती है। अमेज़न जंगलों में एक ऐसी रिवर भी पाई जाती है जिसका पानी हर वक्त बॉयल होता रहता है। 6.5 किलोमीटर लंबी ये रिवर पेरू के इलाके में मौजूद है। इस रिवर में पानी का टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस तक होता है, जिसमें कोई भी चीज आसानी से पकाई जा सकती है। इस रिवर में मौजूद पानी पूरे साल बॉयल हो रहा होता है, लेकिन इसकी वजह क्या है वो आज तक मालूम नहीं हो सकी। इसके अलावा अमेज़न के इन जंगलों में 600 के करीब कबीले भी बसते हैं जो इसी जंगल में शिकार करके ही अपनी रोजमर्रा की जिंदगी गुजारते हैं। इन कबीले के लोगों ने बाहर की दुनिया की आज तक शक्ल भी नहीं देखी, और जब इनके सामने बाहर से कोई इंसान आता है तो ये अपने बचाव के लिए उस पर हमला करने में भी देर नहीं लगा। इसके अलावा अमेज़न के जंगलों में ऐसी अजीबोगरीब मखलूक मौजूद है जिन्हें आज तक डिस्कवर नहीं किया जा सका है। ये जंगल दिखने में जितना खूबसूरत है उससे 2 गुना ज्यादा खौफनाक भी है, और यही वजह है कि इसमें मौजूद 90% स्पीशीज को आज तक डिस्कवर नहीं किया जा सका। अमेज़न जंगल कार्बन की मिकदार को जखीरा करके और बारिशों के नमूनों को मुतासिर करके आलमी आबो हवा के ज़ाब्ते में अहम किरदार अदा करता है। ताहम इसे जंगलात की कटाई से शदीद खतरात का सामना है। एक बड़ा खतरा ज़राअत के लिए जंगल का खात्मा है, खास तौर पर मवेशी पालने और फसलों की काश्त के लिए, जिसकी वजह से जंगलात का नुमाया नुकसान हो रहा है और खित्ते और कुर्रा अर्ज के माहौलियाती तवाज़ुन को खतरा है। बढ़ता हुआ दर्जा हरारत, शदीद खुश्कसाली और आग माहौलियाती निज़ाम पर दबाव बढ़ा रही है। ज़रूरी जंगलात जैसी मशकें तबाहशुदा ज़मीन को बहाल करने और जंगलात के नुकसान के चक्कर को तोड़ने में मदद कर सकती हैं। मकामी बरादरियों के हकूक़ की हिफाजत और मजबूती, जो जंगल के असल मुहाफ़िज़ हैं, तहफ़्फ़ुज़ का एक अहम पहलू है। आज की हमारी वीडियो उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। इस तरह की मजीद अच्छी और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ फेसबुक, व्हाट्सएप और दीगर सोशल मीडिया साइट्स पर भी शेयर करें।